एक दिन हरे पंखों वाला तोता और उसका नन्हा बच्चा चमकीली नीली स्कूटर पर निकलते हैं। बड़ा तोता बाजार से चमचमाते रिबन, छोटी छोटी मिठाइयां और एक नरम सा कपकेक खरीदता है। घर पहुंचकर दोनों मिलकर पेड़ों पर रंगीन झंडियां लटकाते हैं और अपने दोस्तों हिरन, गिलहरी और कछुए को बुलाते हैं। सब मिलकर नाचते गाते हैं, लेकिन अचानक बड़ा तोता उदास हो जाता है क्योंकि किसी ने उसकी पार्टी की फोटो शेयर नहीं की।